तो गाइस आज मैं लेकर आया हूँ साइलेंसर का आवाज़ जो मेरे बाइक में इंस्टॉल किया गया है साइलेंसर। और मेरा बाइक कुछ इस टाइप का मॉडिफिकेशन किया गया है। पीछे की साइड से आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का है और मीटर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का मीटर मॉडिफिकेशन किया गया है। और इसका आगे की साइड में आपको दिखा देता हूँ, आगे कुछ इस टाइप का मॉडिफिकेशन है और कुछ ज़्यादा खास नहीं है बस। और इसका साइलेंसर का आवाज़ आपको मैं सुनाने वाला हूँ। चलिए बाइक को कर लेते हैं स्टार्ट।